एक जंगल में एक नदी है नदी के पास एक बिच्चु है और बिच्चु को बहुत ख्वाइश ठाकी पानी में फिरने का लेकिन वह बिच्चु को तेरना नहीं आता इसलिए जब भी उसे कचुवा दिखाई देता तो वो यह कहता कचुवा मामा कचुवा मामा मुझे तुम पर चड़ा के पानी में ले जाओ एक दिन बिच्चु की बात पर कचुवे को दया आई और कचुवे ने बिच्चु से कहा आजा भांजे मैं तुझे नदी में फिराऊंगा कचुवा बिच्चु को तलाब में उसकोने से इसकोने तक इसकोने से उसकोने तक फिराने लगा बिच्चु बहुत खुश हुआ और उसने यह सोचने लगा की कचुवे का खोल बहुत मजबूत होता यदी में उसे काटता तो दरद होता या नहीं यह सोचकर बिच्चु ने कचुवे को काटा कचुवे ने दरद को सेह नहीं सका और उसने बिच्चु से पूछा अरे बांजे तुने मुझे क्यों काटा तब बिच्चु ने हसते हुए यह कहा जब भी मुझे खुशी आती तो काटना मेरा आदत है कचुवे को बहूत गुसा आया और पानी में डूब गया बिच्चु डर पड़ा क्यूंकि उसका सांस खेल नहीं रहा था और उसने यह कहा कचुवा मामा कचुवा मामा हम क्यों डूब रहे हैं कचुवे ने हसते हुए कहा कि जब मैं खुश होता तो डूबना मेरा आदत है यह कहकर वो कचुवा पानी में डूब गया